तो हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का फिर से हमारे इस मिनी ब्लॉग में। तो फिर गाइस हर दिन की तरह हम दोनों दोस्त निकल गए फिर घास काटने के लिए। तो चलिए आप लोगों को दिखाते हैं फिर आगे में। तो फिर गाइस इस दोस्त ने इस मैदान पे ले जाता है घास काटने के लिए। तो फिर गाइस इधर मैं भी ले जाता हूँ मक्काबाड़ी में घास काटने के लिए, जो कि आप लोग देख ही सकते हैं इधर। तो गाइस फिर हम दोनों दोस्त का घास का बोरा बोझ हो चुका है, जो कि आप लोग देख ही सकते हैं इधर। तो गाइस फिर हम दोनों दोस्त घास का बोरा लेकर निकल चुके हैं फिर घर के लिए। तो गाइस चलिए अभी चलते हैं घर। तो फिर गाइस हम दोनों दोस्त निकलते हैं फिर स्कूल तरफ उधर घूमने के लिए। तो चलिए आप लोग को दिखाते हैं फिर आगे में। तो गाइस आज था रामनवमी, जो कि दोस्त का दुकान में पूरा झंडा लटका हुआ है बजरंगबली का सिर्फ, आप लोग देख ही सकते हैं आगे में। तो फिर गाइस आगे तरफ आए तो स्कूल में दोस्त लोग इधर क्रिकेट खेला था, जो कि आप लोग देख ही सकते हैं। यहाँ पे स्कूल में पूरा क्रिकेट चल रहा है हम लोग का इधर। तो गाइस फिर क्रिकेट खेलते खेलते हम लोग का इधर रहता है शाम, जो कि आप लोग देख ही सकते हैं। तो गाइस करते हैं इस ब्लॉग को यहीं पे एंड, तब तक के लिए बाय बाय। फिर मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग के साथ।